بلند آواز میں پڑھ لو الصلاۃ والسلام علیک بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دارم چار یار تابع اولاد علی مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی بعد از حمد و ثنا حضور نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے درود پڑھن دی سعادت حاصل کرن تو بعد تمام عزیزاں دوستاں سنگیانو السلام علیکم بھائی ہوراں نے فرمائش کیتی ہے اشعار دی پہلو پڑھ دینے ہاں ذرا اچھی بولو سبحان اللہ باغ جنت کے ہیں بہرے مد مجدہ نار کا اے دشمن آنے آل بیت اور اہل بیت پاک سے غصہ اور بے جان
قدر والے جانتے ہیں قدر و شان آل بیت اور بے ادب گستاخ فرقوں کو سنا دو اے حسن بے ادب گستاخ فرقوں کو سنا دو اے حسن یوں کہا کرتے سننے داستان آل بیت یوں کہا کرتے ہیں سننے داستان آل بیت تو عزیز من میں اپنے موضوع لانا اللہ تعالیٰ قرآن اچھ فرمادے نے کل ما دخل علیہا زکریہ المحراب حضرت زکریہ اللہ دے نبی نے اور آپ حضرت مریم دے حجرے وچ داخل ہوئے نے ایتھے گل سنو دنیا دے تمام ولی بھی کٹھے ہو جان تے نبی دا مقام پا سکدے نہیں ان دی وجہ کی ہے کہ ولی جی کوئی اللہ دا نیک بندہ نظر کرم کر دے وے تے اگلا بندہ ولی ہو جاندا ہے لیکن جڑا نبی ہوندا ہے او نبی بندا نہیں نبی بنا کے بھیجیا جاندا ہے عزیز من حضرت زکریہ حضرت مریم دے حجرے وچ گئے نے بلیا جڑی شاید کسے بندے نو شوق ہوندا ہے او اونوں ہی ویکھن جاندا ہے کسے دا شوق ہے او آندا ہے میں مری جانا ہے برف ویکھن واسطے اے بلیا ہوندا شوق ہے کوئی آندا ہے میں لاہور جانا ہے میچ ویکھن واسطے اے بلیا ہوندا شوق ہے تے جڑا بندہ اللہ دے ولی نو صرف ویکھن واسطے جائے تویز دی لالچ تے نہ جائے دام دی لالچ تے نہ جائے صرف ویکھن واسطے جائے بلیا اے وی ہوندا شوق اے عزیزاں نے من والو استاد من حضور میاں محمد بخش صاحب رحمتہ اللہ علیہ سرکار آپ فرماندے نے جڑا کسے دا عاشق اس دے مرے نے مرے دا یا جڑا بندہ اللہ دے ولیاں دی سنگت وچ بیٹھ جائے اوندا مقام کی ہوندا ہے سنو حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری آپ نے اپنے پنڈ اجمیر تو کسی اور پنڈ تبلیغ واسطے جانا سی اس زمانے چ بیل گاڑی ہوندی سی گڈا اگے بیل لگا کے پچھوں ریڑا لگا کے تے جاندے ہوندے سن آپ نے وی بیل گاڑی والے گڈے والے نوں منگوایا تے اونوں آکھیا بھی بیلیا فلانی فلانی جگہ تے جانا ہے کتنا رینٹ لویں گا اونے دسیا بھی سرکار رینٹ اتنا لواں گا تے لے جاواں گا اونے آکھیا ٹھیک ہے تے جدوں آ بیٹھن لگے اودو سدھو آکھیا سرکار میں قرض کراں تسی مسلمان ہو تے میں ہندو ہاں تے آپ نے فرمایا کو نہیں ڈر اے ہور لین ہوندی اے جنہاں ڈر ہوندا اے او لین نہیں جنہاں ڈر اے کو نہیں ڈر چلن دے جان دے چلے گا جڑا راستے وچ گئے تے نماز دا ویڑا ہویا تے فرمایا روک بے کوچ وانا بیل گاڑی روک گڈا روک نماز پڑھن دے جا
जो आपने वजू फरमाया नमाज पढ़न वास्ते खलोन लगे फरमाया ओ कोचवाना आवे रल के पढ़िए जमात दा सवाब ज्यादा हुंदे। जो नमाज पढ़ ली उदो उन्हें एक सवाल किया ते इन्हें वेच सारी रमजे उन्हें आख्या सरकार मैं थानू दस्या नहीं सी भी मैं हिंदू हाँ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹਿੰਦੂ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਆਖੋਗੇ ਕਿ ਆ ਬੇਲੀਆ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ, ਇਹ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਤੇ ਫਰਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਇੰਜੀ ਉਹਨੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੈਂ ਹਿੰਦੂ ਹਾਂ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਰਕਾਰ ਬੋਲੇ ਤੇ ਆ ਫਰਮਾਨੇ ਤੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਹਿੰਦੂ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦੱਸਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਹਿ ਜਾਏ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕੁਫਰ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। अल्लाह दा कुरान पढ़ो, अल्लाह दा कुरान गवाह है, अल्लाह फरमाने फौलाइका मल्लजीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदा बोल के रहनुमाई देने अल्लाह फरमा दे अय्युहल लजीना आमनु तकुल्लाह व कुनु ईमान ते अकीदे दी दावत देण दिया के आओ आओ ए मुस्तफा के फकीरों से मिले आओ आओ ए मुस्तफा के फकीरों। शेख सादी फरमाने सादे फरमाने ने मैं एक दिन हमाम में गया, बस ना सुनो किथे गया हमाम में गया। आप फरमाने ने मैं उठे मिट्टी नू वेख्या ते मिट्टी विचू खुशबू पई आवे गुलस्ताने सादी। इस किताब दा सैकड़ा जबाना में तर्जमा हो चुका है। आप फरमाने मैं वेख्या मिट्टी विचू खुशबू पई आवे और सारे दसो है मिट्टी च खुशबू आंदी जे नहीं होंदी। आपने फरमाया मैं पूछया मिट्टीए तेरे विचु खुशबू आंदी ता नहीं आज क्यों आंदी पिए ते मिट्टी बोल के आंदी सादी मैं खुद खुशबूदार नहीं थोड़ी देर फुल्ला ने संगत च रही हां ना खुशबूदार कर छड़े। हुण बेलिया जुमला ता समझ आले वास्ते जे मिट्टी थोड़ी देर फुल्ला दी संगत च रह जाए ते ओ भी खुशबूदार हो जांदी ए ते जे साडे वरगा कोई आम बंदा अल्लाह दे वलियां दी संगत च बह जाए। एक और गल सुनो मौलाना जलालुद्दीन रूमी फरमांदे के 100 साल दी इबादत तकड़ी दे एक पासे रखो फकीर कोल गुजरिया होया लम्हा एक पासे रखो फिर भी बराबर नहीं फकीर कोल गुजरिया होया लम्हा 100 साल दी इबादत नालों भी भारी है। अल्लाह अकबर ताई वास्ते आना आओ आ मिल नहीं थे किसे मोहम्मद फकीर नवराज मेरे
जे तू फकीर को जाएगा बादशाह वाली मुलाकात नाल कुछ नहीं लभना, फकीर को बैठिया कोई ना कोई तला पी जाएगा। पीर मेहर अली गोलड़े दे ताजदार आप एक दिन सुते पेण, आप दे पेण दे नाल छड़ के एक पेण अगला पेण सी कल्यामवा, उत्थे दा एक बाबा सी नाम सी फजल कल्यामी। बाबा जी उन्हां दा विशाल होण लगा, उत्थे दे बंदे आख्या भी बाबा तेरे काम साडे समझू बाहर ने, साडे समझ च नहीं आउंदे, असी तेरा जनाजा को नहीं पढ़ना, तेरे काम ही पुठे ने, हुण तू मरू है ते असी तेरा जनाजा तो कौन पढ़ना। ते बाबा जी आंदे ने मुड़ मेरा जड़ा जनाजा पड़ा बड़ाया तुसी सारे वेख के आखसो बाबा तेरी क्या बात है। विशाल हो गया पीर मेहर अली सुते पे ने गोलड़े विच, ख्वाब विच आए ते बाबा फजल कल्यामी ख्वाब विच आ के फरमांदे ने सैयदजादिया असी फौत हो गया। सिलसिलाए साबरिया दा बड़ा वड्डा अजीब सूफी, आप कोलो आपने मुरीद सवाल पूछा सरकार फना ते बका की है ते इन्दे च फर्क की होंदा है। आपने फरमाया बह जा सवाल वड्डा किते, जदों मैं फौत हो जावा ना ते जेड़ा मेरे जनाजे विच पहली साफ ते निकाह पोश होवे ओंदे कोलो पूछी ओही तैनू इंदा सही जवाब दे दा। ओ मुरीद काम से उन्हें सवाल दिल च रख लिया, विसाइयां जो आख्या कोई तो वेला आएगा, जदों सरकार उन्हां दा विसाल होया जनाजा जदो होया ते जेड़ा पहली साफ निकाह पोश सी ओनू पकड़ के ते मुरीद आंदा है सरकार थादे ते एक सवाल उतारे उंदा जवाब दियो, साइया फरमाया जदो मैं फौत हो जावा ते मेरे जनाजे दी पहली साफ जेड़ा निकाह पोश होवे ओदे तोलों पुछी ओही तेनू इंदा सही जवाब देगा। आपने फरमाया पुछ की सवाल पुछना, उन्हें आके सरकार फना ते बका की है इंदे च फर्क की हुंदा है। आपने फरमाया अच्छा चल फिर आ मुर्शद दी चार पाए ते वापस चल। जदों मुर्शद दी चार पाए ते वापस आए फरमाया चेहरे तू कफन हटा, जदों कफन हटाया ते निकाह पोश ने अपने मुंह तू पर्दा हटाया ते सवाल करण वाले हैरान रह गए, चार पाए ते भी मुर्शद ने ते जवाब देण वाले भी मुर्शद ने। उन्हें आख्या सरकार की गल है, ते आपने फरमाया तू ही पूछा सी के सरकार फना ते बका की है, लै फिर वेख ला ओ जिड़ा चार पाए ते पे इनू फना देनी ते आ जिड़ा तेरे सामने खड़ो के तेरे नाल गल्ला करदा पे इनू बका देनी। फना ते बका दा मसला सुनो, सरकार असी फौत हो गए हां साडा जनाजा पढ़ा जाओ। हुण पीर पेर लिए नहीं आख्या उठो ए ख्वाब ख्याल होंदे जे जाओ पता करो फौत होए ने या नहीं होए। आपने नौकर नु फरमाया घोड़ी कड, जो घोड़ी कड्डीए चलदे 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 जो पिंड दे कोल पहुंचे ने ना ते वेंदे ने बन्ने दी वाट दे उत्ते बाबा फजल कल्यामी खड़ोता होया, ते जो सरकार दी घोड़ी अगे जांदी है ते आके वाग फड़ लैंदा है। जदों घोड़ी दी वाग फड़ीए पीर मेहर अली बोले ते आ फरमान ने बाबा तू ते कह रहा सी असी फौत हो गया ते हुण इत्थे बाहर निकल के भी खड़ोता है, ते बाबा फजल कल्यामे बोल गया ने सैयदजादिया फौत भी हो गया पर सैयद नबी दियाल साडे पिंड आवे मैं बाहर निकल के इस्तकबाल ना करा मैनू मुहम्मद दा फकीर कौन आखेगा। अल्लाह अकबर आओ आओ के मुस्तफा के फकीरों से मिले आओ आओ। अजीज़े मन मैं अपने मसले से दोबारा आखिरी गल करन लगा,
अल्लाह फरमाने रहे कुल मा दखल अलैहा ज़करिया महराब। हजरत ज़करिया हजरत मरियम के हुजरे में दाखिल होए ने और ऐसे गल दे जे थानू समझ आ जाए तो पिछली सारी गुफ्तगू दी थानू समझ आ जानी क्योंकि रमज़ सारी ते निचोड़ इस तकरीर दा ऐसे गल चे। हजरत ज़करिया आप हजरत मरियम के हुजरे में गए ने और बंदे आंदे ने भी सानू समझ नहीं आती ऐ क्यों पीरां दे मज़ारां ते जांदे ने। मैं क्या भैया सानू तो अल्लाह के नबी दस गए ने बेना को जाइए अल्लाह का कुरान गवाए अल्लाह फरमाते ने कुल्ला मा दखल अलैहा ज़करिया महराब। हजरत ज़करिया हजरत मरियम के हुजरे में दाखिल होए ने वजदा इंदहा रिस्का उठे ओह फल वेख्या जिंदा मौसम नहीं सी। हुण पता तो अल्लाह के नबी नूं भी आए भी ये फल कित्थों आए ने नबी जो है लेकिन फिर भी पूछते ने काल या मरियम अन्ना लकी हाजा बेलियों इसे गल च रमजे भी पता अल्लाह के नबी नूं हाँ भी ये फल कित्थों आया है लेकिन उन्होंने भी पता कि कुछ लोग होने ने जेड़े आखने उन्होंने आखना है भी सानू समझ नहीं आती पीर सारा दिन वेले बैठे रहते ने पता नहीं इतना माल होंदा कि दूने वास्ते जवाब अल्लाह ने नबी ज़करिया ने जवाब उन्होंने वास्ते लैन वास्ते सवाल किया काल या मरियम अन्ना लकी हाजा आप फरमानिया ने कालत हुआ मेरे इंदिल्ला ऐ अल्लाह दे नबी ज़करिया अल्लाह मौसम दा मोहताज नहीं मौसम दे मोहताज ने ए फल मैनू अल्लाह ने अता किता ते जेड़े हुण कमले बंदे आंदे ने भी पीना कोल इन्ना किदू जांदा है ओ कमलिया अल्लाह दिंदा है हुण तेरे मुकद्दर मरे होए ने तैनू पता को नहीं आंदा किदू है ते अपनी अकल दा इलाज करा पीना ते भज के किस तू सवाल करना है भी इतना किदू आंदा है अल्लाह देंदा है कालत हुआ मेरे इंदिल्ला अल्लाह दे नबी चुप हो गए दिल च ख्याल आया कि मौसम ता नहीं पुत्र मंगण दा क्योंकि 100 साल तू उत्ते उम्र हो गई है बुढ़ापे दा गलबा है मौसम नहीं पुत्र मंगण दा लेकिन जे अल्लाह अपने वलिया नू बगैर मौसम तू फल अता कर सकता है ते फिर मैनू पुत्र भी अता कर सकता है ओ भाइया उन दे दारे च केड़ी कमी है तो जो है आप हजरात दी दिल च ख्याल आया इत्थे दुआ ना मंगा पुत्र दी हुण पता ते है भी मौसम कोई नहीं फिर भी दुआ मंगी है هنالك دعا زكريا ربه هنا उठे खड़ोतियो या दुआ मांगी है बाहर नहीं गए उठे खड़ो के दुआ मांगी है बे भैया सवाल नो करदा बे अल्लाह दे नबी बाहर जाके भी दुआ मांग लेंदे बाहर जाके भी मांग सकदे सन उठे खड़ो के हुना उठे खड़ो के दुआ क्यों मांगी है बेलिया दे च रमज है और अल्लाह फरमांदा है जे नमाज घर बह के पढ़ो तो उनका सवाब थोड़ा है जे मस्जिदे जाके पढ़ो तो उनका सवाब ज्यादा है इनका की इसकी वजह है ओ भैया थावां दा फर्क पै जांदा है हुनालिक दुआ ज़करिया रब्बहु हुण अल्लाह वेखो दुआ मुड़ कबूल किन कीती है अल्लाह फरमाया फरिश्तियो जे ता इत्थु जावे पैर चा ते पैर चा जाए ते मुड़ दुआ कबूल होई केड़ी होई जाओ दसो फरिश्ते मेरे नबी नो के कबूल हो गई है फनादत हुल मलाइका तु हुआ कायम युसल्ली फिल मेहराब फरिश्ता पैगाम लेके आ गया दसो भी की पैगाम है फरिश्ता आखदे भाई इस तू पहले एक मैं गल करूँ उन्दे ते तवज्जो करिया अल्लाह दे नबी ज़करिया ने उत्थे ही अल्लाह दे वलिया दे वसीले दे नाल पुत्र मंगया है ते अल्लाह अता कीता है ए नहीं भी नहीं कीता अल्लाह अता कीता है
कमली दुनिया रेस करेंदी ढोले दी। हुण लोकी आंदे ने भी वलियां दे मजारा च जाण दा लभदा कुछ नहीं। मैं क्या कमले तेनू की पता, क्या बताऊं कि दरे ओलिया से क्या मिलता है। अगर नजर देखने वाली हो तो फिर खुदा भी मिलता है। भी कमले तेनू पता की है। अजीजा रे मन फरिश्ता पैगाम लेके आ गया, दसो भी की पैगाम है। फरिश्ता आखदे अल्लाह दे नबी दा करिया, अल्लाह पे फरमांदे ने या जकरिया इन्ना नुबशिरुका बिगुलाम इस्मुहु नबी दी दुआ कबूल हुई। तो अजीजे मन बंदे कमले ने जड़े आंदे ने वलिया दे मजारात जावण ते लभदा कुछ नहीं। मैं कह भाईया अपनी अकला इलाज करा, बड़ा कुछ लभदे तेनू लैणा नहीं हुंदा। गल बिचली सारी है भी लभदा बड़ा कुछ तेनू लैणा नहीं हुंदा। इस वास्ते जेड़ा बंदा भी थानू कोई भी गल करे या गुमराह करने की कोशिश करे तो उन्हें आख्या करो भैया सानू तो अल्लाह का कुरान दसदा पिया कि इन्हां दे घरां विच या इन्हां दे मजारात ते जाइदे। इस वास्ते बेलियो अपना अकीदा पुख्ता रखिया करो ते अपने अकीदे नूं बचा के रखिया करो। हुजूर सुल्तान अल-आरिफीन दे इन्हां लफ्ज़ां ते इख्तिताम करन दिया। सुल्तान बाबा रहमतुल्लाह ने फरमाने ने सुन फरिया पीरा दिया पीरा ते मेरी अर्ज सुनी कने दर के होमन से अल्लाह अकबर फरमाया पीर जिना दे ओए काबिल बाहू ते ओ कंदे लग से दर के मोहम्मद चार।